तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग अच्छे होंगे ना। ठीक है, तो अभिषेक वाइट स्टूडियो में आप लोगों को सबका स्वागत है। अगर आप इंग्लिश टाइपिंग सीखना चाहते हो तो आप एकदम राइट चैनल पर आए ना। तो अगर आपको टाइपिंग में मास्टर बनना तो आप मेरी वीडियो देखकर सीख सकते हैं ना। अगर आप बिना इंस्टीट्यूट जाए मोटी फीस दिए आप टाइपिंग मास्टर बनना चाहते हो तो आप एकदम राइट चैनल पर आए हैं। तो आप मेरे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा ना। तो चलिए, टाइपिंग करने से पहले आपको सबसे पहले कीबोर्ड का बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है ना। कीबोर्ड का क्या बेसिक नॉलेज होना ज़रूरी है। तो आइए थोड़ा बहुत मैं आपको बता देता हूँ ना। ठीक है, तो सबसे पहले क्या क्या चाहिए, आप लोगों को कीबोर्ड के बारे में समझना होगा। तो आइए समझते हैं थोड़ा। तो ये वाली जो की है, फर्स्ट वाली बीच की, इसको हम होम रो कहते हैं। क्या कहते हैं? होम रो। इसको हम क्या कहते हैं? होम रो। ये जिस पर मेरी उंगली चले इसको कहते हैं होम रो। और इसके ऊपर वाली जो रेखा है ये, इसको हम कहते हैं अपर रो। क्या कहते हैं? अपर रो। जिसमें मेरी उंगली चले इसको कहते हैं अपर रो। और इसके नीचे वाली रो को कहते हैं हम लोग डाउन रो। क्या कहते हैं? डाउन रो। ठीक है। और कंट्रोल की हो गई दो, शिफ्ट हो गई दो। इसका यूज़ मैं बताऊंगा अगली वीडियो बना के, है ना। और ये हो कैप लॉक, टैब, टिल्डे, एस्केप, है ना। तो आइए कीबोर्ड की टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को ये 10 उंगली है, इनका यूज़ पता होना चाहिए कैसे होता है ना। तो ये 4 उंगली का यूज़ प्लस अंगूठा, ये 4 उंगली का यूज़ प्लस अंगूठा। अब बात यहाँ पर आती है, आपको ये दोनों अंगूठे में से एक अंगूठा अपने काम में लाना है ना। तो अगर आप राइट हैंड है तो राइट ही से काम करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर राइट हैंड से ही काम करते हैं। अगर लेफ्ट हैंड है तो वो लेफ्ट अंगूठा प्रेस करेंगे ना। तो चलिए दिखाते हैं। ASDFG सेमीकोलन LKG ऐसे करना है ना। तो इसको धरना है ASDF स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस ए, इसको ये में धरना है SDF स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस ASDF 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 स्पेस सेमीकोलन स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKG। ऐसे आपको 15 से 20 बार करना है, तभी आपको टाइपिंग में मास्टर बनने में आसानी होगी, है ना। इस रो को आप बार बार टाइप करिएगा, ASDF स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस। तो क्या होगा, आप ASDF इस साइड से चालू करेंगे और सेमीकोलन LKG इस साइड से चालू करेंगे। तो ASDF, और आप जैसे F पर प्रेस करते हैं तो आप तुरंत स्पेस पर क्लिक कर देंगे। देखिए ऐसे ASDF स्पेस, ऐसे ASDF स्पेस ASDF स्पेस ASDF स्पेस ASDF स्पेस, ऐसे इस साइड का सेमीकोलन LKG स्पेस ए सेमीकोलन LKG स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस सेमीकोलन LKG स्पेस, ऐसे आपको प्रेस करना है। तो आप अगर प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपको ये सब चीज़ आ जाएंगे, है ना। और क्या होता है, आप होम रो सबसे इम्पोर्टेंट होता है। अगर घर के बाहर भी जाएंगे तो वापस घर ही आएंगे, है ना। तो आपको होम रो यहाँ जाएंगी, यहाँ जाएंगी, यहाँ आएंगी, तो ऐसे आपकी उंगली चलेंगी, ऐसे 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 ऐसे। आपको होम रो पहिया कहीं नहीं जाना ना। तो ये होता है। तो चलिए फिर के स्टार्ट करते हैं। जैसे मैं कहूँ, जैसा मैं बोलूँ आप लोग देख सकते हैं। जैसे मैं बोलूँ कि कितने घंटे आपको टाइपिंग करना है, क्या करना है ना। अगर आप मेरी टाइमिंग के हिसाब से चलेंगे तो आप जल्दी टाइपिंग में मास्टर बन सकते हैं ना। मैंने भी बहुत टाइम लिया टाइपिंग सीखने में और आज टाइपिंग में मास्टर हूँ, तो मैं आप लोग को भी सिखा सकता हूँ ना। तो ये 10 दिन की क्लास रहेगी। 6 मंथ का कोर्स होता है टाइपिंग का, तो मैं आपको ये 10 दिन में टाइपिंग का मास्टर बना दूंगा, है ना। तो आप मेरे वीडियो पर बने रहना,
आप जो भी वीडियो देख रहे हैं मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी आपका वीडियो टाइम मास्टर बन पाएगा, है ना। तो चलिए एक बार और मैं आपको बता देता हूँ। ये है होम रो, अपर रो और डाउन रो। आप लोगों को फर्स्ट क्लास है, डे 1 है आज, तो आप लोगों को सीखना है होम रो। होम रो को फिर से चालू करते हैं। ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस। पहले क्या होता था मेरे साथ, अगर मैं करता हूँ प्रेस सेमीकोलन तो हो जाता है ए, या प्रेस करता हूँ एस तो हो जाता है ए। ऐसा हर किसी के साथ होता है, तो आप प्रैक्टिस करते रहेंगे लगातार तो आप सब सॉल्व हो जाएगा ना। ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ HC स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ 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 स्पेस। ऐसे आपको कम से कम आधे घंटे करना, फिर 10 मिनट कभी, फिर आधे घंटा, फिर 10 मिनट कभी, फिर आधा घंटा करना, फिर 10 मिनट। ऐसे आपको 2 घंटा करना है, 10-20 मिनट का रेस्ट लेकर, है ना। तो चलिए ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ। आपको ये कीबोर्ड के अगर आपको ये शब्द याद रहते हैं तभी आप स्पीड में ला सकते हैं आप अपनी, है ना। तो जैसे पहले मुझे भी बहुत बार दिक्कत होती थी कि ए कहाँ है, एस कहाँ है, डी कहाँ है, तो मेरी उंगली यहाँ वहाँ चली जाती थी, है ना। तो अब मैंने क्या याद कर लिया है, तो आपको ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ स्पेस ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ। अगर मैं कहीं भी उंगली धरता हूँ तो मेरी उंगली आके वापस होम रो पर और सही की पर धर जाती है। तो आप लोगों को भी ऐसा ही करना है ना। ASDF स्पेस सेमीकोलन LKJ। आप लोग पहले ऐसे धीरे धीरे करिए, है ना, ऐसे धीरे धीरे, ऐसे ऐसे धीरे धीरे। और इस उंगली का यूज़ क्या होता है, इस पर जाएगी, इस पर जाएगी, इस पर जाएगी, इस पर आएगी, इस पर आएगी, ऐसे आती है इस उंगली का यूज़, है ना। तो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊँगा कि इन उंगली के किस किस की पर होता है ना। तो चलिए थैंक यू। मेरे चैनल पर अगर चैनल पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए, ठीक है। ओके बाय बाय।